बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड, मैं हूं अब्दुल्ला ऑटो इलेक्ट्रिशियन। उम्मीद करता हूं आप बिल्कुल ठीक होंगे। तो अल्लाह पाक से दुआ है कि अल्लाह पाक आपको इसी तरह ठीक रखे और आपके लिए सानियाँ पैदा करे, आपको सानियाँ बांटने की तौफीक अता फरमाए। ये जो गाड़ी है टोयोटा कैमरी है, 2013 मॉडल है, ऑटोमेटिक गेयर है ये। ठीक है, ये गाड़ी जो है इसमें प्रॉब्लम ये है, गाड़ी स्टार्ट नहीं हो रही, ना ही इसमें चेक इंजन की मीटर में लाइट आ रही है, और तीसरा इसमें PRND वाली जो लाइट आती है मीटर में वो भी नहीं शो हो रही। ठीक है, तो इसको अंदर जाके हम चेक करते हैं और इस वीडियो में इस फॉल्ट को हम क्लियर करेंगे। वीडियो को पूरा देखें। ये आप देख सकते हैं 2013 मॉडल है, चेसिस नंबर है। तो ये आप देख सकते हैं यहाँ पे इसकी PRND वाली जो लाइट आती है वो नहीं आ रही स्विच ऑन होने पे। स्विच हमारा ऑन है, तो यहाँ पे ये लाइट भी नहीं शो हो रही, और दूसरा गाड़ी क्रंक नहीं कर रही, सेल्फ भी नहीं ले रही। तीसरा इसमें ये आप देख सकते हैं चेक इंजन की लाइट यहाँ पे आती है, चेक इंजन की लाइट भी नहीं आ रही। स्विच हमारा जब ऑन होता है यहाँ पे चेक इंजन की लाइट आनी चाहिए, ऑफ ऑन। तो ये आप देख सकते हैं जिस तरह लाइट ने ब्लिंक किया है इस तरह ये लाइट ब्लिंक करती है। तो इस वीडियो में इस फॉल्ट को हम पूरा क्लियर करेंगे। मैं स्टेप बाय स्टेप आपको पूरा अच्छे तरीके से समझाऊंगा, वीडियो को आप पूरा देखें। तो इसको बाहर चल के हम चेक करते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले हम इसके फ्यूज़ का जो कवर है उसका मैं आपको बता देता हूँ। इसके दो फ्यूज़ लगे होते हैं, एक फ्यूज़ आपको ये मिलेगा 30 एम्पेयर का EFI का, और दूसरा फ्यूज़ ये ऊपर आपको मिलेगा ये 10 एम्पेयर का। ठीक है, एक इसमें डायरेक्ट बैटरी का और एक ये वाला चाबी स्विच का, दो फ्यूज़ आएंगे जो EFI रिले में यूज़ होते हैं। ठीक है, तो अब मैं आपको ये डब्बी का बता देता हूँ। ये इसमें डब्बी आती है, ये डब्बी खोलेंगे, ये इसमें EFI की रिले है, और बाकी चार आपको जो नज़र आ रही हैं, बाकी चार जो आपको नज़र आ रही हैं उसमें एक हारन की रिले मिलेगी और बाकी इसकी लाइटों की होंगी। ठीक है, तो ये इसका पूरा डायग्राम है। रिले इसकी ओके है, उसको मैंने चेक कर लिया हुआ है। ठीक है, इसकी डब्बी चेंज करके देख लिया। अब इसके फ्यूज़ भी चेक कर लेते हैं हम। फ्यूज़ ये इसका चाबी स्विच का फ्यूज़ है। ठीक है, ये फ्यूज़ भी इसका ओके बता रहा है। अब इसका हम मेन फ्यूज़ भी चेक कर लेते हैं 30 एम्पेयर का, ये ग्रीन कलर का। ये जो स्विच बंद करेंगे फिर भी इसमें करंट आएगी, मतलब कि हमारे फ्यूज़ भी ओके हैं। अब इसका चेक करते हैं फॉल्ट किस चीज़ में है। अब इसका मैं फॉल्ट देखता हूँ, इसका कंप्यूटर की करंटें पहले चेक कर लेता हूँ, जो फॉल्ट होगा फिर मैं आपके साथ शेयर करता हूँ। तो दोस्तों गाड़ी का कंप्यूटर में फॉल्ट था, ये आप देख सकते हैं वाटर डीप है, इसमें पानी चला गया था। ये आपको ट्रांसिस्टर नज़र आ रहा है। ठीक है, ये इसका ECM है। ECM मैंने इसका पूरा ओपन किया है। ओपन करने से पहले ही मुझे पता चल गया था कि इसके अंदर पानी गया हुआ है। ये आपको कार्बन नज़र आ रहा है पूरा। ठीक है, ये नीचे कार्बन के नीचे इसका ट्रांसिस्टर होगा। ये इसका कवर है जो मैंने खोला हुआ है। जब मैंने कंप्यूटर निकाला तो मुझे पहले ही पता चल गया इसके अंदर पानी गया हुआ है। ये आप देख सकते हैं, आपको नज़र आ रहा है, ये नीचे ट्रांसिस्टर है, ये चेक इंजन का। ये अगर शॉर्ट हो जाएगा, ख़राब होगा, तो आपकी गाड़ी में सेम इसी तरह मसला आएगा। तो इसको मैं खोल के आपको इसका नंबर भी दिखा देता हूँ कौन सा नंबर है, और इसको रिपेयर करके हम चेक करते हैं। ये आप कवर अंदर से देख सकते हैं कितना गंदा है। अब इस ट्रांसिस्टर को मैं ओपन करता हूँ। ओपन करके देखते हैं कि गाड़ी हमारी इससे ठीक होती है कि नहीं। कि ये आप देख सकते हैं, ये इसका ट्रांसिस्टर है जो मैंने इसका निकाल लिया हुआ है। इसमें दूसरे कंप्यूटर से निकाल के मैंने फ़िक्स कर दिया हुआ है। इसका मैं आपको नंबर दिखा देता हूँ, अगर आपके पास इस तरह का कोई इशू आता है तो आप इसको चेक करें, और चेक करने के बाद आप इसको चेंज करें। ये इसका नंबर है 201721। ठीक है, तो ये ऑनलाइन भी आपको मिल जाएगा। ये नंबर आप गूगल से सर्च करें, आपको ऑनलाइन भी परचेज़ कर सकते हैं आप। और आपके पास अगर कोई कंप्यूटर पुराना है तो उसमें से निकाल के भी आप सेम नंबर का इसमें लगा सकते हैं। तो इसको मल्टीमीटर से आप इस चेक करें। चेक करने के बाद इसको आप चेंज करें। तो ये इसका नया वाला फ़िक्स कर दिया हुआ है मैंने, ये आपको नज़र आ रहा है। ठीक है, जो इसमें पहले कार्बन भी नज़र आ रहा था वो भी पहले इसको अच्छे तरीके से साफ़ किया पेट्रोल से साफ़ करने के बाद इसको सोल्डरिंग किया। ठीक है,
तो इसको अब हम चेक करते हैं, सेल्फ मार के गाड़ी हमारी ठीक होती है कि नहीं होती इससे। अगर नहीं ठीक होगी तो फिर इसको दोबारा हम ओपन करके चेक करेंगे। तो दोस्तों फाइनली जो गाड़ी का कंप्यूटर पूरा फिक्स कर दिया मैंने। अब इसको हम चेक करते हैं। पहले मैं स्विच ऑन किया, ये स्विच ऑन करने पे आप देख सकते हैं इसकी चेक इंजन की लाइट जो है वो आ गई है। और दूसरा इसमें जो PRND वाली लाइटें थी वो भी आपको नज़र आ रही है, P पे नज़र आ रही है, लाइट आ गई है। ये चेक इंजन की लाइट दोबारा आ गई है। तो मतलब कि जो ट्रांसिस्टर इसका शॉर्ट था वो रिपेयर करने पे गाड़ी हमारी बिल्कुल ओके हो गई है। गाड़ी को सलफ मारा है, अल्हम्दुलिल्लाह गाड़ी ने सलफ ले लिया। तो गाड़ी हमारी फाइनली जो फॉल्ट था वो क्लियर हो गया। तो ये वीडियो बहुत ही इम्पोर्टेंट है। वीडियो में जो मैंने आपको समझा दिया है, जो बताया है, जो ट्रांसिस्टर आपको मैंने दिखाया है, वो इसका सेम यही तरीके से आप इसको चेक करें तो इंशाल्लाह ताला आपकी गाड़ी में भी मसला हल हो जाएगा। तो वीडियो बनाने का मकसद सिर्फ एक ही था कि आपको इस वीडियो से फ़ायदा हासिल हो। जैसा कि आप देख सकते हैं मैं सेल्फ मार दिया, फिर दोबारा बंद किया, फिर ऑन किया स्विच, सेल्फ मारा, ये आप देख सकते हैं गाड़ी ने अल्हम्दुलिल्लाह सेल्फ ले लिया। गाड़ी रेस बिल्कुल ले रही है सही। दूसरा इसमें जो PR वाली जो लाइट है वो भी शो कर रही है। अब गाड़ी बिल्कुल सही रेस ले रही है। और वीडियो अगर आपको पसंद आई है तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दिया करें और कमेंट भी किया करें। तो जिन भाइयों ने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो इस चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें। थैंक यू, थैंक्स फॉर वाचिंग। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।